12 घंटे में सामान्य सर्दी से राहत, झटपट घरेलू इलाज। सामान्य सर्दी के लक्षण है खांसी, छींकना, हल्का सिरदर्द, नाक बहना, बंधना, गले में खराश, शरीर में दर्द, अस्वस्थता और निम्न श्रेणी का बुखार। एक गिलास गर्म पानी में एक ताजा नींबू का रस मिलाएं और इसमें 1 चम्मच शहद घोलें। इसे हिलाएं। इसे दिन में 2 बार पिएं। ज्यादातर मामलों में सर्दी 1 से 2 दिन में ठीक हो जाती है। लहसुन की 3 या 4 कलियों को काट लें और 2 से 3 कप पानी में उबालकर सूप बना लें। त्वरित राहत के लिए इसे दिन में 3 बार पिएं। पंद्रह ग्राम अदरक को पीसकर पानी में उबाल लें। 1 चम्मच शहद मिलाकर गुनगुना पिएं। एक कप पानी लें। इसमें 6 बूंद लहसुन का तेल और 1 चम्मच प्याज का अर्क मिलाएं। इसे दिन में 2 बार पिएं। आधा लीटर पानी लें। इसमें कटी हुई 4 भिंडी डालें। पानी उबालें। भाप श्वास या स्टीम इन्हेलेशन के लिए इसका इस्तेमाल करें। पिए नहीं। सर्दी के लक्षणों से राहत पाने के लिए दिन में 2 बार भापश्वास करें। एक चम्मच हल्दी पाउडर लें और इसे आधा कप गर्म दूध में मिलाएं। इसे दिन में 2 बार पिएं। एक गिलास उबलते पानी में 50 ग्राम इमली का पाउडर मिलाएं। आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर और 1 चम्मच मक्खन मिलाएं। अच्छी तरह से हिलाएं और दिन में 3 बार लें। प्याज का छोटा टुकड़ा, मटर के आकार का खाने या लौंग का 1 टुकड़ा चूसने से सर्दी से तुरंत राहत मिलती है। सौंठ का चूर्ण पुराने गुड़ के साथ मिलाकर दिन में 2 बार लेने से भीषण सर्दी जुकाम भी ठीक हो जाते हैं। अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन पर क्लिक करें। अपने सुझाव और सवाल कमेंट सेक्शन में बताएं। धन्यवाद। मैं मनोज कुमार आपसे विदा लेता हूं। अगले वीडियो में फिर मिलूंगा। इस वीडियो को लाइक और शेयर करें। स्वस्थ रहें और अपना ख्याल अवश्य रखें।